ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੇ ਭੈਣ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ, ਜਾਤਕਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਅਤੇ ਮਾਈਆਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਪਏ ਹੋ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਇੱਕ ਬੈਨਰ ਲੱਗਾ ਜਿਹਦੇ 'ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਮਸ਼ਾਵਰਤੀ ਇਜਲਾਸ ਹੈ। ਅਕਲੀਅਤਾਂ ਦੀ ਮਖਸੂਸ ਨਿਸ਼ਸਤਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਰੀਕਾ ਇੰਤਖਾਬ ਕੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਯਾਨੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਕਿੰਝ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਿੰਝ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੁਣਿਆ ਜਾਵੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਲੈਕਟ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਲੈਕਟ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਜਾਏ, ਹੋਰ ਕੀ ਮਸਲੇ ਮਸਾਇਲ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਅਕਲੀਅਤਾਂ ਦੇ ਸਿਆਣੇ ਨੇ ਉਹ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਸ 'ਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਔਰ ਜਾਣਿਆ ਬੁੱਝਿਆ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕਿੰਝ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਆਓ ਸੁਣੋ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਨਿਊਜ਼ ਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਵਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਵਾਦਾਰੀ ਤਹਿਰੀਕ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜਦੋ ਜਹਿਦ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ। ਅੱਜ ਦਾ ਇਜਲਾਸ ਬੜਾ ਅਹਿਮ ਸੀ, ਬਲਕਿ ਤਾਰੀਖੀ ਸੀ। ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਇੱਕ ਇਜਲਾਸ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ 'ਚ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀਆਂ ਮੇਨ ਸਟ੍ਰੀਮ ਦੀਆਂ ਜਮਾਤਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਨੋ ਮੋਸ਼ਨ ਦਾ, ਨੋ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਮੋਸ਼ਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਤੁਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਦੁਆਗੋ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਵੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਫੈਸਲੇ ਹੋਣ ਉਹ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਵਾਸਤੇ ਅਤੇ ਕੌਮ ਵਾਸਤੇ ਬਿਹਤਰ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਦੂਸਰਾ ਅਹਿਮ ਇਜਲਾਸ ਰਵਾਦਾਰੀ ਤਹਿਰੀਕ ਨੇ ਲਾਹੌਰ 'ਚ ਲਾਇਆ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀਆਂ ਅਕਲੀਅਤਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਆਸੀ ਮੁਸਤਕਬਿਲ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਵਾਂ ਕਿ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਮੌਜੂਦਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਸਿਆਸਤ ਦਾ ਜਾਇਜ਼ਾ ਲਈਏ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਅਕਲੀਅਤਾਂ ਦੀ ਸਪੇਸ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਘੱਟ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਅਕਲੀਅਤਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਵਾਂ ਕਿ ਬੜੇ ਸਿਆਸੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਐਕਟਿਵ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਈਨੋਰਿਟੀ ਵਿੰਗਸ ਤੱਕ ਮਹਿਦੂਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਸਟ੍ਰੀਮ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਹੈ ਜਾਂ ਅਹੁਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ਾਜ਼ੋ ਨਾਜ਼ਰ ਸਾਨੂੰ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਾਡਾ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੇਨ ਸਟ੍ਰੀਮ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਜਮਹੂਰੀਅਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਕਲੀਅਤਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮਖਸੂਸ ਨਿਸ਼ਸਤਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਇੰਤਖਾਬ ਕਿਵੇਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੌਜੂਦਾ ਤਰੀਕਾ ਇੰਤਖਾਬ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਿਲੈਕਟੋਕ੍ਰੇਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਸਿਲੈਕਟਿਡ ਨਿਜ਼ਾਮ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹਦੇ ਤਹਿਤ ਸਿਆਸੀ ਜਮਾਤਾਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਚੁਣ ਕੇ ਅਤੇ ਉਹ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਬਿਠਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਅਕਲੀਅਤਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਅਕਲੀਅਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦਿੱਤਾ, ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚੋਇਸ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਮਜਬੂਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਸਾਡੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਨੇ। ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਤਹਫਜ਼ਾਤ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਵੀ ਤਹਫਜ਼ਾਤ ਨੇ ਰਵਾਦਾਰੀ ਤਹਿਰੀਕੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਦੋਂ ਜਹਿਦ ਕਰ ਰਹੀ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਕੀ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਚੂੰਕਿ ਜਮਹੂਰੀਅਤ ਦਾ ਇੱਕ ਬੁਨਿਆਦੀ ਅਸੂਲ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਉਹ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਵੋਟ ਦਿਆਂਗਾ। ਆਮ ਸਾਦਾ ਫਹਿਮ ਗੱਲ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਵੋਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸਾਡਾ ਸਵਾਲ ਹੈ। ਇਸ 'ਤੇ ਗੌਰ ਅੱਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਓਵਰਆਲ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਲੋਕ ਸਨ ਉਹ ਮਜੋਰਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਮੌਜੂਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਤੋਂ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਜੈਕਟ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਇਹ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਕੌਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਲ ਪੈਕੇਜ ਮਾਈਨੋਰਿਟੀਜ਼ ਦੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਰੈਪ੍ਰਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਇਫੈਕਟਿਵ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਏ, ਤਾਂ ਕਿ ਮਖਲੂਤ ਇੰਤਖਾਬਾਤ ਵੀ ਰਹਿਣ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੁਸਲਿਮ, ਕ੍ਰਿਸਚਨ, ਹਿੰਦੂ ਆਪਸ 'ਚ ਵੀ ਵੋਟ ਕਰੀਏ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਿਜ਼ਰਵ ਸੀਟਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਕੋਈ ਕਾਇਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਉਹ ਅਕਲੀਅਤਾਂ ਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਕ ਤਾਂ ਦਿਓ ਕਿ ਆਪਣਾ ਵੋਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਉਣ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਵੋਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਮੁੰਤਖਬ ਕਰਨ। ਅਤੇ ਓਵਰਆਲ ਅੱਜ ਦਾ ਇਜਲਾਸ ਬੜਾ ਕਾਮਯਾਬ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬੜੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਮਹਾ ਸਿਆਸੀ ਨੇ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਮੈਂ ਸਮਝਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਕੀ ਜੋ ਮੀਟਿੰਗ ਹੈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਥੀ, ਔਰ 75 ਸਾਲ ਸੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੀ ਮਾਈਨੋਰਿਟੀਜ਼ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਔਰ ਅਗਰ ਅਭੀ ਵੀ ਹਮ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਜਾਗੇਂਗੇ ਤੋ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਮੇਂ ਇਸਸੇ ਬਿਹਤਰ ਮੌਕਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ। ਤੋ ਅਭੀ ਹਮੇਂ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਇੱਕ ਐਸੇ ਸਿਸਟਮ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਜਹਾਂ ਪਰ ਮਾਈਨੋਰਿਟੀਜ਼ ਕੋ ਵੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਬਰਾਬਰ ਕੇ ਹਕੂਕ ਮਿਲ ਸਕੇਂ, ਔਰ ਉਸਮੇਂ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਹੈ ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੋਰ ਮਚਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਅਸੈਂਬਲੀਓ ਮੇਂ ਵੀ, ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੀ ਜੋ ਮਾਈਨੋਰਿਟੀਜ਼ ਹੈ ਵੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਨਕੋ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਮੇਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਕੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਔਰ ਉਨਕੋ ਨਾ ਤੋ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨੇ ਕਾ ਹੱਕ ਹੈ, ਔਰ ਨਾ ਹੀ ਜੋ ਹੈ ਉਨਕੋ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਟਿਕਟ ਇਸ਼ੂ ਹੋਤੇ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਵੋ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਮੇਂ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਹਿੱਸਾ ਲੈ ਸਕੇਂ ਕਿ ਵੋ ਜੀਤ ਕਰ ਸੀਟੋਂ ਪੇ
आएँ, तो उनको एक सिलेक्टिव जो है सीट दे दी जाती है जहाँ पर उनको बोलने का भी हक नहीं होता। तो माइनॉरिटीज़ के इश्यूज़ जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं और उनकी आवाज़ उठाने वाला पार्लियामेंट में कोई नहीं। तो हमारा जो मकसद है इस मीटिंग का वो ये है कि हम अपने ऐसे नुमाइंदे चुनें और यहाँ अपने कम्यूनिटी के लिए, माइनॉरिटीज़ के लिए एक ऐसा लाहे अमल तैयार करें जिस पे चल कर हम पाकिस्तान में एक मजबूत और जो एक रोशन मुस्तकबिल है माइनॉरिटीज़ का उसको देख सकें। हमारे नुमाइंदे जो हैं वो इलेक्शन के साथ सीटों पर आएं और अपने माइनॉरिटीज़ के लिए आवाज़ उठा सकें। जी थैंक यू वेरी मच। आज बहुत अच्छी गुफ्तगू हुई जेड़ा साडा इलेक्टोरल रिफॉर्म्स है उहदे हवाले नाल, ते सारे लोगों ने बड़ी मुतबर राय दी और मैं समझना मैं अपनी तहरीक वालों अपनी पार्टी वालों अपना मौकफ दिता कि सानू दोहरा वोट चाहिए, कौमी सूबाई असैम्बली नशिस्तां च इजाफा चाहिए, जिहड़ी साडी अफराद शुमारी है उहदे दुरुस्त तादाद शुमार चाहिए ने, और डुअल वोट चाहिए ताकि असी अच्छे तरीके दे नाल जिहड़ियां साडियां मखसूस नशिस्तां ने उहनां ते जिहड़े नुमाइंदे ने उहनां नूं अपनी वोट की ताकत नाल असैम्बली च लैके आईए ताकि उत्थे साडे हकूक दे लई आवाज़ उठाई जा सके, साडी कम्यूनिटी दे मसाइल ते लैजिसलेशन होए, क्योंकि जिहड़े लोग दोस्त पोलीटिकल पार्टीज़ को सीट लैके आते हैं वो जी जिन्हों असी सिलैक्शन कह सकते हैं वो उत्थे पार्टी के मौकफ की हिमायत करते हैं, अकलीतों के हक च नहीं बोलते। यदि वजह अज तक चार साल जो गुजर गए कोई लैजिसलेशन नहीं हो सकी। तुम जो कहते हो इलैक्शन की गल तो नाल सीटा वधाने की गल, तुम लगता है कि जो सिलेक्टेड लोग ने दूजे नाल जुड़ के काम करना चाहते हो यानी मेजोरिटी के नाल, या तुम कोई अलग तो कोई जड़ा है कोई अलग सिस्टम चाहिए जिमें अगे एक दफा अकलीतों जोड़ा है वो अलग इंतखाब देता गया सी चाहता है। देखिए असी ਇਹਦਾ ਇੰਤਖਾਬ ਨਾ ਸੀ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀਆਂ ਮਖਸੂਸ ਸੀਟਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇੱਕ ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਵੇ ਚ ਆਨੇ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੀ ਇਹ ਵੋਟ ਨੇ ਅਕਲੀਤਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ 36 ਲੱਖ ਵੋਟ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੇ ਸਿਰਫ ਚੰਦ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸਰਬਰਾਹਾਂ ਦਾ ਇਖਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੂਸਰੇ ਲੋਕ ਜਮਹੂਰੀ ਰਾਏ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵੋਟ ਦੀ ਤਾਕਤ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ। ਔਰ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸਿਲੈਕਟਡ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਕਾਰ 'ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋਏਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਤੋਹਫੇ ਦੇ ਜਾਂ ਖਰਾਤੀ ਸੀਟਾਂ ਦਾ ਤਾਣਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ ਬਲਕਿ ਆਵਾਮ ਦੀ ਤਾਕਤ ਨਾਲ ਆਣਗੇ। ਦੂਸਰਾ ਇਹ ਵੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਫੰਡ ਜਾਰੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮਖਸੂਸ ਨਿਸ਼ਿਸਤਾਂ ਵਾਲੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤੇ ਕੋਈ ਹਲਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਫੰਡਸ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ, ਉਹਦੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਸਾਇਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਹੱਲ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਬਲਕਿ ਸਾਡੀ ਤੇ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਮਿਨੋਰਟੀ ਅਲਾਈਅੰਸ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਕਿ ਖਵਾਤੀਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਲਕਾਬੰਦੀ ਕਰਤੀ ਜਾਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੇ ਸੁਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਸਿਖਾਉਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸੁਸਾਇਟੀ ਜਿਹੜੀ ਅਕਲੀਤਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਪਾਏ ਖਵਾਤੀਨ ਨੂੰ ਵੀ ਪਾਏ, ਤੇ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਹੋਏਗੀ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਸਾਡਾ ਮੁਆਸ਼ਰਾ ਜਿਹੜਾ ਜਮਹੂਰੀ ਮਗਰਬੀ ਰਵਾਇਤਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ, ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਮਹੂਰੀਅਤ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਤਹਾਫਜ਼ਾਤ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਔਰ ਉਹਦੀ ਲੈਜਿਸਲੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਜਾਏ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਹੈ ਸੈਮਸਨ ਸਲਾਮਤ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਔਰ ਅਸੀਂ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਨੇ ਆ ਸੈਮਸਨ ਸਲਾਮਤ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਹਕੂਕ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਸਿਲੈਕਟਡ ਹੋਣਗੇ ਔਰ ਉਹ ਆਪਣੀ ਵਫਾਦਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੂਸਰੀ ਜਮਾਤ ਦੇ ਕੋਲ ਗਿਰਵੀ ਰੱਖ ਕੇ ਆਏ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਉਹ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੈ, ਔਰ ਮੈਂ ਇਹ ਸਮਝਣਾ ਵਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਮਿਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਵੀ ਲਾਂਚ ਕਰੀਏ ਔਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਲੋਬਿੰਗ ਵੀ ਕਰੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਮ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ ਵਾਸਤੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਕੌਮ ਵਾਸਤੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਸਾਨੂੰ ਐਜ਼ ਏ ਕੌਮ ਅੱਗੇ ਵਧਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਔਰ ਐਜ਼ ਏ ਕੌਮ ਇਸ ਨਿਜ਼ਾਮ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਰੀ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਔਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਰੀ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਵਿਦਨ ਦਾ ਮੇਨ ਸਟ੍ਰੀਮ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਲੋਬਿੰਗ ਕਰੀਏ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੀਏ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਕਿ ਮਾਈਨੋਰਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਸ ਨਿਜ਼ਾਮ ਦੇ ਤਹਿਤ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪੈਰਾਲਾਈਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਔਰ ਸਾਡੀ ਰਿਫਾਈਨ ਕਿਆਦਤ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਆਏਗਾ ਔਰ ਰਿਫਾਈਨ ਕਿਆਦਤ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏਗੀ ਔਰ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲੋਂ ਵੋਟ ਲੈ ਕੇ ਅੱਗੇ ਆਏ ਹੋਣਗੇ ਉਹ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਵੋਟਰਸ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਹੈ ਉਹਦੇ ਹਕੂਕ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰਨਗੇ ਔਰ ਉਹਦੇ ਹਕੂਕ ਮਨਵਾਉਣਗੇ ਵੀ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਸਿਲੈਕਟਡ ਨੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਨਾ ਪਿਛਲੇ 20 ਈਅਰਸ ਤੋਂ ਇਹ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਔਰ 20 ਈਅਰਸ ਤੋਂ ਹੀ ਕੌਮ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮਾਈਨੋਰਟੀ ਦੀਆਂ ਸੀਟਾਂ 'ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇੱਕ ਵੀ ਬਿੱਲ ਟੇਬਲ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ। ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ? ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜਦੋਂ ਇਹ ਅੱਗੇ ਗੱਲ
करते होंगे, मैं नहीं कहता कि नहीं गल करते होंगे, लेकिन जो गल करते होंगे पार्टीज़ कहती होंगे कि तुम सिलेक्टेड हो, तुम तो असं गिफ्ट दिया सीटा दी ने, बल्कि तुम्हें वेख्या भी खली बलूचिस्तान असैम्बली खलील जार साहब और फिर के पी के की असैम्बली भी ये गल कही गई कि तुम तो बैठो कम से कम तुम खराती सीटा पर आए हो, तो असं ये समझना कि जो कलंक खिला खराती सीटा ने खत्म होना चाहिए और जी पाकिस्तान के जोड़े मसीही ने और पाकिस्तान दिनोरिटीज़ ने उन्होंने पाकिस्तान वास्ते अनकंडीशनल सपोर्ट का ऐलान किया। जिस तरह तुम देखो एस पी सिंगा साहब की अगर तुम स्टेटमेंट पढ़ो ना जी बाउंड्री कमीशन के सामने दी गई सी, उन्होंने गल की सी कि सानू अपने वास्ते कुछ भी नहीं चाहिए, मैनू अपनी मसीही कौम वास्ते कुछ नहीं चाहिए, बल्कि मेरी कौम के लोगों अकाउंट किया जाए मुस्लिम्स के नाल और मैक्सीमम इलाका जोड़ा वो पाकिस्तान का हिस्सा बनाया जाए। देखो एक कौम के लीडर जे अपनी कौम वास्ते कुछ नहीं मंग रहे, वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान उन्होंने पाकिस्तान वास्ते सब कुछ मंगया, तो मैं समझना कि पाकिस्तान का हुण राइट है वापस करन दा, उन्होंने उन्हों का फर्ज है कि वो सानू वापस कर और अफर्मेटिव एक्शन के जरिए जिहड़ियां मखसूस नशिस्त रखी गई ने एक तो उन्होंने इजाफा किया जाए। तुम ये देखो 1981 उदों भी जो 217 टोटल मैंबर सन उदों 10 नशीसा सन, तो अज 342 मैंबरस ने पार्लीमेंट के नैशनल असैम्बली के, तो अज भी 10 ही ने और 18 20 almost 40 ईयरस गुजर गए हैं और इन 40 ईयरस के मिनोरिटीज़ की सीट से इजाफा नहीं हुआ, बल्कि जो परवेज़ मुशरफ साहब ने असैम्बली सीट से इजाफा किया तो 125 सीट्स इनक्रीज हुई नैशनल असैम्बली 123 पंजाब असैम्बली 22 बलोचिस्तान 44 जो के पी के 59 सिंध असैम्बली, लेकिन मिनोरिटी की एक सीट भी इजाफा नहीं हुआ और असं समझने कि एक मुकम्मल पैकेज जोड़ा एक मिनोरिटी वास्ते जो अमेंडमेंट होनी चाहिए जिसके हलकाबंदी की जाए और जी असैम्बली सीट्स इजाफा किया जाए 5% के हिसाब न और ये जो सिलेक्शन सिस्टम खत्म करके मसीहा वोट का हक दिता जाए। शुक्रिया जी। पूरे साडे मुल्क क्योंकि इलेक्शन दलाहत बारे गल हो रही है तो अकलीतं भी ये महसूस कर दया ने कि जो मौजूदा तरीकाकार है वो अमेंडमेंट लाई जा, क्योंकि इस तरह वो अपने नुमाइंदे जिहड़े ने अपने वोट नाल मुंतखब नहीं करते, सियासी जमातों की मर्जी है कि वह जिहड़े भी अपने बंदियां नूं चाहे मुंतखब कर सकते हैं, ये वास्ते सारा अज जिहड़ा इकट्ठ सी हर बंदे ने मुतफिका तौर पर यह राय दी है कि इहदे विच अमेंडमेंट करके असी ना तो मखलूत इलेक्शन नूं खत्म करिए और असी जिस तरह आज़ाद कश्मीर दशहरी अपने MLA भी मुंतखब करते हैं और अपने इतों लोकल MNA MPA भी मुंतखब करते हैं, उस सिस्टम अकलीतों भी दिता जाए कि वो जड़े ने अपने नुमाइंदे अपने वोट ना भी मुंतखब करन ते दूजे लोगों भी वोट पा अपने हल्के जोड़ा दोहरा वोट का जो मुतालबा है अकलीतों ने इन मंगण की बुनियादी वजह की उदी इको वजह है कि साडे लोग अकलीतां जिहड़ियां ने वो असासे महरूमी का शिकार ने, वो समझते ने कि साडे उत्ते अपने तरफों जिहड़ियां सियासी पार्टियां ने वो अपनी मर्जी दे नुमाइंदियां नूं बिठा देंदे ने और असी अपनी साडी कोई राय नहीं हुंदी, लिहाजा इस तरीके इन्नी कु अमेंडमेंट कर दी जाए कि असी कौमी दायरे च रह के अपने जनरल इलेक्शन जनरल हल्कों भी अपने बंदे मुंतखब करिए ते असी हल्का बंदी करके डिवीजन वाइज बेशक करके असी अपने लोगों नूं भी अपने वोट नाल मुंतखब करिए। मौजूदा हुकूमत दे विच और जिस तरह की सुप्रीम कोर्ट ने चीज़ां दित्तियां ने, मौजूदा जिहड़ा सियासी टर्मोइल आया है, एक बंदिशाही है, एक मुसीबत आई है, उहदे बारे की कहना चाहोगे? असल च मौजूदा हालात दे विच जिहड़ी लैंग्वेज इस्तेमाल हुई है ना पोलीटिकल लीडरशिप की, वो सानू समझते ने कि असी सारे खराती सीटा च तो सानू तोहफा देंदे ने, जदों कि असी उन्होंने हल्कों के उन्होंने जिन्ना कोई MNA MPA बनने वास्ते वोट चाहिए होंगे उदे तो बहुत ज़्यादा वोट साढ़े जो लोग उन्होंने दवाते हैं जिहड़े किसी खाते च नहीं जाते, इत्थे आम रूटीन अगर किसी बंदे दे कोल कोई 100 वोट होए तो वो हल्के का MNA उसकी जान ही नहीं छड़ता, मेरे जो लोग अगर किसी के नाल खड़े होण तो किसी हल्के भी उन्होंने 10-20 हज़ार वोट जोड़ा वो पवाते हैं, लिहाजा फिर भी सानू असी उन्होंने वोट पवा के भी अपने आप को खराती खवाना नहीं चाहते, असी इज्जत और आबरू नाल मुल्के पाक पाकिस्तान दे विच बराबर दे शहरी होने दे नूं इंजॉय करना चाहते हैं। बहुत शुक्रिया सर। जिहड़ी अज दी मीटिंग हैगी है वह रवादारी तहरीक पाकिस्तान ने मुनक्कद की और मुख्तलिफ ख्यालात दे लोगों इत्थे उन्हें बुलाया और मेन जिहड़ा उन्हां दा हैगा सी वो फोकस हैगा सी कि जिहड़ियां मिनोरिटी दीआं सीटां हैगीआं ने
उन्होंने किवें बेहतर किया जा सकता है। कुछ लोगों का ख्याल से कि यह जो सा ड्यूअल वोट है वो वास्ते कोशिश की जाए कि डबल वोट सानू मसीहा मिले। तो मेरी जाती अपनी राय वे कि साडा जिहड़ा इलैक्शन जिस तरीके हो रहा है सानू जिवें 10 सीटा इनश्योर की गई माइनॉरिटी नू यह प्रोसैस इंज ही चलता रहे। लेकिन एक चीज़ की गुंजाइश जरूर है कि लोग बेहतर तो बेहतर आन, क्योंकि साढ़े मखसूस लोग ने वो लोगों नुमाइंदगी मिले जो वाकई कौम के नुमाइंदे है ने, और इतनी थोड़ी बहुत गुंजाइश जरूर है कि उन्होंने बेहतर। मैं ये कहूँगी कि तरीका इंतखाब कोई भी हो, सब तो पहले जड़ा भी लीडर आए उनकी प्रॉपर जड़ी है ग्रूमिंग की गए, उन्होंने सिखाया जाए सियासत होंगी की है, क्योंकि तुम जो तो आना है तुम अपने कौम की नुमाइंदगी करनी है, तुम अपनी जात की नफी करनी है ताकि तुम लोगों के दर्द को खुद समझ सको। ऐ नहीं है कि तुम बस सीट लैके बह गए, चाहे तुम सिलेक्टेड आओ भावे इलैक्टेड आओ, जो तक तेरे वा दिल के कौम के वास्ते दर्द नहीं है तुम कुछ नहीं कर सके। तुम शहबाज भट्टी का रेफरेंस दे रहे थे कि उन्होंने इस तरह किया, लेकिन दर्द रखिया तो किया। नैनसल मंडेला की साढ़े को मिसाल हैगी है, उन्हें सिर्फ अपनी कम्यूनिटी के बारे सोचा, तो अज देखो कि उन्हें ना याद किया जाए तो उनकी कम्यूनिटी भी अगे वधी है। तो अगर असं सिर्फ इन्हें लड़ते रहेंगे कि सीटा किस तरह लैनिया तो सीटा किस तरह बननिया ने, तो वो तो तरीका तो होएगा, क्योंकि सानू कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, साडा आईन सानू हक देता है, सारिया चीज़ों का हक देता है। लेकिन सिर्फ ये है कि सानू अपने मजहब के मुताबिक अपने लोगों के बारे दर्द रख के अगे चलांगे तो ही कुछ बेहतरी आएगी, अदरवाइज ना ही असी कानून बना सके हैं ना तो बना सकेंगे, ना ही अपने लोगों को अगे लिया सके ना लिया सकेंगे। असी बड़े खुश होंगे कि 2% से मिनोरिटी का कोटा ले लिया, भी असी क्यों 2% लिया है, असी जो पाकिस्तान बनया 3.5% सी तो हूँ असी आके 1.34% रह गए, तो सानू ये सोचना पड़ेगा कि साड़ी नस्लकशी हो रही है या असी वैसे मरते जा रहे हैं या असी मुल्क छड़ते जा रहे हैं। तो असी सिर्फ उदो ही सीटा निकलनगियां जो असं अपनी तादाद सही तरीके गिनती करवावे तो अपने लोगों को अगे लिया सकेंगे। जो असं कहे कि असी 10 की जगह असं 3 गिने जावे तो सू सीट तो कोई नहीं ना मिलेगी, गौरमेंट ऑलरेडी जी है उन्होंने हैगी है दूसरी मिनोरिटियां नाल, इस वास्ते तो उन्होंने नंबर साढ़े तो बढ़ गया। तो असं इस फिक्र जा रहे हैं कि सीटा सिलेक्टेड हो इलैक्टेड हो, मेरे मुताबिक जोड़ी भी सीट आए, लेकिन यह आए कि उन्हें बंदा जोड़ा भी बैठे, चाहे वह नून लीग का बैठे, पीपल्स पार्टी का बैठे, PTI का बैठे या किसी भी एक्साइड बैठे, वो क्रिश्चन की दर्द को समझता है, वो थलो आएगा, उन्होंने पता होगा कि क्रिश्चन कम्यूनिटी ने की मसले मसायल ने, तो तद ही उन्होंने वास्ते हल के बारे चलेगा ना। ऐ तो नहीं होएगा कि जो आया ही हैलीकॉप्टर के थ्रू बैठ गया, उन्होंने की पता जमीन पर की हो रहा है। थैंक यू वेरी मच कि तुसा ये गल की है, तो ये जब तक तुम अपने इशू जड़े ने मिल बैठ के डिस्कस नहीं करते उन्हों का हल नहीं निकलता। तो अज की जी बैठक सी ये रवादारी तहरीक की वसात नाल सी, मैं उन्होंने मुबारकबाद पेश करना कि उन्होंने बड़ा अच्छा इकदाम किया और सिलेक्शन और इलेक्शन ते गल की। तो ये अज की बैठक च एक कलक्यूजन की गई है कि ये वास्ते एक थिंक टैंक बनना चाहिए, एक इलेक्शन रिफॉर्म कमेटी बननी चाहिए है जी हुकूमत दे अगे रखे कि साडा जिहड़ा इलैक्शन सिस्टम है इनू दुरुस्त किया जाए और साडियां सीटां जिहड़ियां ने आबादी के तनासब नाल वधाईआं जाण ताकि साडे जिहड़े नुमाइंदे ने उह बेहतर तरीके नाल अकलीतां दी नुमाइंदगी कर सकण। अजकल जिस तरह से वेखते हाँ भी मुल्क दे विच जिहड़ा है वह तब्दीली का इधरों उधर उधरों उधर टप्पा टप्पी का प्रोग्राम है, साढ़े कुछ अकलीती नुमाइंदा ने भी वह कन्ना टप्पिया ने, तुसीं उन्हां बारे की? मैं उन्हां बारे कोई ऐसी नैगेटिव राय नहीं रखता, क्योंकि पार्टियां दीआं वफादारियां हुंदियां ने, तो उन्होंने जिहड़े नुमाइंदियां दे थ्रू आए हुंदे ने जिधर उन्होंने वो नुमाइंदे चले जाणगे जिहड़ी पार्टी च उन्होंने उन्होंने नाल जाणा, तो मैं इहनूं बुरा नहीं समझदा। बहुत शुक्रिया। आज का जो हमारी नशिस्त है रवादारी तहरीक ने यहाँ अकलीतों के हवाला से जो बड़ा ही सेंसिटिव मामला है कि जो सिलेक्शन सिस्टम है अकलीतों का उसमें जो नकायस हैं जो उनमें गलतियां रह गई हैं उसकी निशानदेही करने के लिए हमने ये यहाँ एक बहुत बड़ी जो हमारी पूरी पाकिस्तान की कम्यूनिटी है यहाँ बैठी थी, और इसमें यही हम समझते हैं कि जो हमारी जो सियासी जमातें हैं उनको चाहिए कि वो जब किसी अकलीती नुमाइंदे को मुंतखब करते हैं तो उसकी बैकग्राउंड चेक करें, आया कि ये अगर मसीही या कोई हिंदू आया अपनी ये जो बरादरी है उसकी जो जो नुमाइंदगी है उसका सही हकदही के लिए ये मुंतखब हम कर रहे हैं, तो आया ये उसकी जो SOPs हैं उन पर पूरा आता है। और आज की यही मैं समझता हूँ कि हमारी बड़ी कामयाबी है कि हम जितने भी यहाँ
पूरे पाकिस्तान से लोग आए हैं, इन्होंने इस चीज़ की निशानदेही की हुई है कि अगर आप किसी भी नुमाइंदे को मुंतखब करते हैं सिलेक्शन के ज़रिए से, तो आप उसकी बैकग्राउंड, उसका जो इंतखाब है वो तरीकाकार देखें कि इसको कैसे एडजस्ट किया जाए, आया कि मसीहों की नुमाइंदगी कैसे पूरा सकता है। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, जो हमारी पार्टी है अपना नून लीग, मुस्लिम लीग नून, ये जो इसका जो अपना वोट बैंक है, जो ये बेस्ड है, ये पंजाब बेस्ड पार्टी है, और हमारा जो MNA दोनों हैं जो मखसूस नशस्त पर जो बनारटी की तरफ से हैं, वो दोनों हिंदू हैं, और इसी तरह जो हमारी पीपल्स पार्टी है वो जो बेस्ड है वो सिंध बेस्ड पार्टी है, और उनका जो मुंतखब नुमाइंदा है बनारटी का वो MNA वो पंजाब से है। तो देखेंगे इसमें कितना फॉल्ट है कि जो हम मसीही जो वोटर हैं उनसे वोट पार्टियां तो लेती हैं अपना एज ए अपना मसीही नुमाइंदों की हैसियत से, और लेकिन बाद में जो मसीही नुमाइंदे जहाँ जो मखसूस नशस्तों पर लोग आते हैं उनका तयन करना भी बहुत ज़रूरी है कि आया यहाँ जहाँ हिंदुज़म की कितनी वोट बैंक है और दूसरी क्रिश्चियन कम्यूनिटी का कितना वोट बैंक है। इस हवाले से मैं अपनी जो हमारी पार्टी है इसको भी मैसेज देना चाहता हूं कि आप इस चीज़ पर गौर करें और जितनी दिगर जमातें हैं, क्योंकि हम जो पाकिस्तानी जो मिनॉरिटी हैं ये मुहब्बिल वतन ये हम लोग हैं, और हम इनको चाहिए कि ये अपने जब ये पार्टी में सिलेक्शन करते हैं इसमें बेहतरीन से बेहतरीन जो तरीक़ाकार है उस पर अमल किया जाए। बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच जी। मैं वही जावेद मेरा नाम है, पेशो तो मैं वकील हाँ, उज मैं PMLN का सिटी प्रेजिडेंट हाँ रावलपिंडी का, तो लॉयर्स विंग का एडिशनल सैकटरी भी हाँ। तो मैं समझना कि अज की बैठक बड़ी एक जबरदस्त रही है, तो ये बहुत बाशहूर लोगों ने शिरकत की है, तो बड़े जबरदस्त सजेशन आए हैं। साढ़े को दो एक्सपीरियंस कर चुके हैं, एक जुदागाना इंतखाबात का, दूसरा जोड़ा साढ़ा सी सिलेक्टेड मैंबरस का सी। इन्होंने दोनों तो मेरा ख्याल है कि इन्हों पॉजिटिवली लैना चाहिए। एक असी वो बहुत तजर्बा हासिल किया जरा दो तिहाइया तक वो सिरे सैपरेट इलैक्शन, तो हूँ दो तिहाइया असी ए सिलेक्टेड नुमाइंदा वे लिता, लेकिन मेरा ख्याल है कि हूँ सानू ए और बेहतरी जरूरत है। जिन नैशनली इलैक्टोरल रिफॉर्म्स की गल हो रही है, माइनॉरिटी के भी रिफॉर्म्स की गल होनी चाहिए है। जिन अज किया गया कि अगर साड़ी सिलेक्टेड सीटा ने 10 सीटा ने ठीक है, अगर वो वधाइया जाए तो बहुत अच्छी गल, नहीं तो कम अज़ कम वह जो 10 सीटा ने सिलेक्टेड सीटा का अगर उन्होंने जस्टिगमा या टैग लगे वो हटाने वास्ते बेहतर है कि अगर वे एक वोट का हक भी उन्होंने देता जाए ताकि यह भी एक कमी पूरी हो जाए, तो माइनॉरिटीज़ अपने आप को वनरेबल भी ना समझन, तो अगर कश्मीरिया या बाकी लोगों को मिल सकता है अपना ड्यूल वोट का राइट तो माइनॉरिटीज़ में भी मिल जाए, इन कोई कबाहत नहीं गई। तो अगर साड़ी एक कमेटी बन जाए तो असं वे बेहतरीन काम करके तो ग्राउंड वर्किंग करके तो मेरा ख्याल है सानू रिफॉर्म्स वाल जाना चाहिए। हाँ जी, पुलिसतान के नुमाइंदे साढ़े इस तरह मुंतखब होने चाहिए ने कि साड़ी हलकाबंदियां होनी चाहिए ने, जिस तरह मुस्लिम लोगों की हलकाबंदियां इस तरह हलकाबंदियां होनी चाहिए ने, और साडे इलैक्शन होने चाहिए ने। असी अगे गवर्नमेंट को इनफॉर्म कर चुके हैं कि साडा एक जिले ते एक MP होना चाहिए, दो जिले ते एक साडा MNA होना चाहिए, हर डिवीजन ते एक सेंटर हो जाता, सेंटर मुंतखब होना चाहिए अगर गवर्नमेंट नहीं बनती। जिस तरह मुस्लिम दोस्तों की हलकाबंदी की है कि 2-2.5 लाख से हो जाता MNA, साडा भी इस तरह बनाया जाता जिवें 1.25 लाख से हो जाता इस तरह, बल्कि बलोचिस्तान के भी मतलब भी 5,000 से उत्थे MP हो जाता। इस वजह तो कह रहे हैं कि साड़ियाँ नवी हलकाबंदियां होनी चाहिए, इलैक्शन होने चाहिए, सिलैक्शन ही होनी चाहिए। असी पाकिस्तानी हाँ, कायदे आजम ने फरमाया कि जो सारे इतने बराबर के शहरी ने, लेकिन मजहब उन्हों का जाति मसला, लेकिन अफसोस की गल ये कि सानू इतने बराबर के हकूक अजे नहीं मिले, सानू दूसरे तीसरे दर्जे का शहरी गिणा जाता, इस वजह तो साढ़े इलैक्शन नहीं होंगे। पाकिस्तान के 226 आर्टिकल के मुताबिक ये गैर जमहूरी रवैया वा कि जो पाकिस्तानी कोई भी बंदा ना वो तो सिलैक्शन सिस्टम जी नाफज नहीं की जाती, तो लिहाजा असी मौजूदा प्राइम मिनिस्टर ने रिक्वेस्ट करने कि साडा इलैक्शन होना चाहिए सिलैक्शन नहीं। शायद मुश्ताक कासी साहब एडवोकेट जिहड़े ने ये लाहौर तो साढ़े जुड़े ने, अज की पूरी बैठक के साढ़े नाल सन, असी जाणांगे अज की गलबात की हुई और तुसी की इहदे चों कढ़िया पाया। सर मैं बुनियादी तौर पर यह तो नहीं समझता है कि इतने की रिजल्ट निकलिया, लेकिन मैं महसूस किया है कि ज़्यादा लोग जोड़े सन वो इस हक च है कि सानू ड्यूअल वोट का हक मिलना चाहिए है। तो मैं ये एक चीज़ ऐड करना चाहना वा कि पाकिस्तान के जो मसीही अकलीत है या सारिया अकलीत भी शामिल कर लो, ये सौतेले बच्चे नहीं है पाकिस्तान की रियासत के, बल्कि यह लाडले बच्चे ने, इसलिए इन्हों थोड़ा क जरा हट के ट्रीट किया जाए। इन्हों जे ड्यूअल वोट का हक ना दिता गया, जिस तरह की एक मिसाल पाकिस्तान मौजूद है, कश्मीरी साढ़े जो भैन भरा ने वो ड्यूअल वोट इस्तेमाल कर रहे हैं,
सिमिलरली असं भी कहने कि सानू ड्यूअल वोट का हक दिता जाए और जे ना दिता गया तो मजबूरन साढ़े दिल च एक एहसास महरूमी आएगा असी कहते मजबूर हो जावांगे ना गुल अपना ना बाग अपना ना जालिम बागबान अपना। ठीक है जी, मैं इतने अपनी गल सम अप कर रहा जी। मैं देखना जी कि अज मनोरिटीज़ के जोड़े लीडर सन वो एक जगह इकट्ठे हुए हैं और वो जी स्पैशल अज बहस हुई वो ये कि जरा साडा इलेक्शन सिस्टम है मनोरिटीज़ के लोगों का वो किस टाइप का होना जी। वो मजोरिटी ने यही कहा कि सानू ड्यूल वोट का राइट मिलना चाहिए और मैं भी एग्री करना ये कि असी मखलूत इंतखाबात मुताबिक जरा एक वोट जरा जनरल सीटा पाने अगर एक परची जी जे अकलीती लोग ने उन्होंने दे दी जाए वो अपने नुमाइंद चुनते बहुत अच्छा है। नाजरीन तुम इन गलबात सुनी है इतने जोड़े अकलीतों के स्याने ने उन्हों की गलबात सुनी है और उन्होंने जेडे मसले मसाइल ने तुसी वह सुने ने उन्हां दी राय सुनी है तुसी इस राय ना इख्तलाफ कर सकते हो तुसी इस राय की हमायत कर सकते हो तो ये सारिया गल्लां वास्ते साडा कॉमेंट बॉक्स जिहड़ा है वह मौजूद है। नैशनल न्यूज़ जिहड़ा है वह तुहाडी राय का एहतराम भी करता है तो इंतजार भी करता है और तुसी कोई भी जिहड़ा है अपना ख्याल जिहड़ा है वह साडे कॉमेंट बॉक्स दस सकते हो। लेकिन एक गल जी है वो लाजमी है कि जिहड़ी अकलीतों के मसाइल ने या इंसानों के मसाइल ने वो जिते जिते भी होन दुनिया दे विच उन्हां दा हल होना चाहिए और वल होना चाहिए और जिन जो चाहते होना चाहिए। अज की गल नूं इत्थे मुकाने रब रखा।